एक समय की बात है। एक शांत तालाब के किनारे, हरी घास के बीच, एक छोटा सा मेंढक रहता था। उसका जीवन सरल था और उसकी दुनिया बस वही छोटा सा तालाब था। एक दिन संयोग से वह कूदते कूदते एक चमकती हुई वस्तु पर आकर गिरा। उसने नीचे देखा। वह आधा रुपया था। सूर्य की किरणें उस सिक्के पर पड़ रही थीं और वह चमक रहा था। मेंढक की आंखें फैल गईं। उसने तुरंत सोचा, क्या मैं अब दुनिया का सबसे अमीर प्राणी नहीं हूं? क्या अब मेरे आसपास की हर चीज का मैं ही सही नियंत्रक नहीं हूं? उसका मन गर्व से भर गया। फिर उसने और सोचा, अगली बार जब राजा का हाथी मेरे तालाब में पानी पीने आएगा तो मैं उसे बांध दूंगा। मैं उसे एक बूंद पानी भी नहीं पीने दूंगा। ऐसा सोचते हुए मेंढक उस आधे रुपए के ऊपर मजबूती से बैठ गया। अब उसे लगने लगा कि वह इस छोटे से संसार का स्वामी है। यही अहंकार है। भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, प्रकृतेः क्रियमाणानि गुणैः कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता हम इति मन्यते। अर्थात अहंकार से मोहित जीव स्वयं को कर्ता मान बैठता है। कुछ ही समय बाद धरती हल्की हल्की कांपने लगी। तालाब के जल में लहरें उठने लगीं और जल्द ही राजा का विशाल हाथी अपने दैनिक जलपान के लिए तालाब की ओर लाया गया। मेंढक ने हाथी को देखा और तुरंत आधे रुपए से नीचे कूद पड़ा। उसे लगा कि वह हाथी को रोक सकता है। छोटा सा मेंढक विशाल हाथी की ओर तेजी से बढ़ा, लेकिन हाथी शांत गति से आगे बढ़ता रहा और अगले ही क्षण सब कुछ समाप्त हो गया। हाथी के विशाल पैरों के नीचे मेंढक तुरंत कुचल गया। हाथी बिना रुके आगे बढ़ गया। तालाब फिर शांत हो गया और मिट्टी के पास वही आधा रुपया अकेला पड़ा रहा। श्रीमद् भागवत में बताया गया है कि जब जीव अहंकार और माया में फंस जाता है तो वह अपने वास्तविक स्वरूप को भूल जाता है। हम भी उस मेंढक की तरह थोड़ी सी संपत्ति, थोड़ी सी शक्ति या थोड़ी सी प्रतिष्ठा पाकर स्वयं को बहुत बड़ा समझने लगते हैं। लेकिन समय उस हाथी की तरह है जो बिना रुके आगे बढ़ता रहता है। भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, कालोस्मि, मैं समय हूं और समय सब कुछ समाप्त कर देता है। अंत में केवल सत्य बचता है। अहंकार क्षणिक है, धन अस्थायी है और समय अजेय है। इसलिए भगवान श्री कृष्ण हमें मार्ग दिखाते हैं। सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। भगवान की शरण में आइए, अहंकार को त्यागिए और जीवन को वास्तव में सफल बनाइए। हरे कृष्ण।